आग के अंदर जी बहुत ही कम उस्ताद हिंदुस्तान में रह गए होंगे जो ये बात बता देंगे जो मैं बता रहा हूँ। जी बताइए। आग से दो चीज़ें देखी जाती हैं। पहली चीज़ कबूतर के अंदर सियान कितना है जी वो आग बताती है। जी। और दूसरी चीज़ कबूतर जो है, कबूतर की आँख में उसकी उड़ान होती है, हाँ हाँ हाँ। उड़ान बताई जाती है जी जी कि कितनी उड़ान है इसके अंदर। हाँ, हाँ। जो इसके आँख के अंदर डोरे होते हैं जी, जी। वो डोरे बताते हैं कि कबूतर कितना उड़ने वाला है। अच्छा। ये देखिए इसकी आँख का सियान, हम्म। जो